राम राम भाई सभी को। भाई इस बोर्ड की लाइट चालू करते ना, इसमें से बहुत तेज आवाज़ आती है। पहले आवाज़ सुनो। तो इस बोर्ड को खोल लेते हैं गाइस, देखेंगे इसमें क्या कमी है जिसकी वजह से इतनी तेज़ आवाज़ आती है। ये इसके दोनों पेंच ओपन कर लेता हूँ मैं, देखेंगे इसमें क्या कमी है। और ये बोर्ड खोल लिया हमने। ये देखो इसके सारे कनेक्शन ओके है। इसका एक पेंच लूज़ था जिससे इसके बटन से लाइट चालू होती है, लेकिन बात नहीं बनी उससे भी। हमें बटन ही चेंज करना पड़ेगा। और मैं नया बटन ले आया हूँ जो कि RR कंपनी का है। पुराना निकाल लिया जो कि पहले भी RR कंपनी का ही लगा हुआ था। नया लगा देते हैं, कनेक्शन कर देते हैं। कनेक्शन कर लिए गाइस। अब लगाएंगे इसको, बोर्ड में फिट करेंगे। इसके दोनों पेंच लगा लेता हूँ मैं, उसके बाद चेक करेंगे आवाज़ बंद हुई या नहीं। देखिए आवाज़ नहीं आ रही।